So here is our next amazing fact. Do you know why do we have hiccups? Hiccups का मतलब है हिचकी. तो हिचकी क्यों होता है? तो हिचकी होने का जो मेजर कारण है, रीज़न है, वो होता है बिकॉज ऑफ डायफ्राम. डायफ्राम इज अ थिन मेम्ब्रेन इन आवर बॉडी. ये क्या करता है, हमारे चेस्ट कैविटी को और हमारे एब्डोमिनल कैविटी मतलब स्टमक और चेस्ट को सेपरेट करता है. और जब डायफ्राम रिलैक्स करता है तो हमारा लंग्स कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर की तरफ फेंकता है. और जब डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है तो हमारा लंग्स ऑक्सीजन को इनहेल करता है. ठीक है, तो ये जो रिदम है कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स, ये कंटिन्यूसली होता रहता है. लेकिन अचानक से ये रिदम डिस्टर्ब हो जाता है और हमारा डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट कर देता है अचानक से, और जिसके कारण बहुत सारा एयर हमारे लंग्स में अचानक से आ जाता है और हमारा वोकल कॉर्ड क्लोज हो जाता है. एंड दैट इज द रीज़न व्हाई वी डू हिकअप्स, और उसी से हिचकी होती है.